मैं हूं सैयद अखिल आप देख रहे हैं मेरे परभनी शख्सियत की तमाम यहां पर शख्सियतें मौजूद थी जिसमें परभनी विधानसभा मतदार संघ के कार्य सम्राट आमदार डॉक्टर राहुल पाटिल उसी के साथ में खासदार फौजा तहसीन खान साथ ही खासदार संजय बंडू जाधव इन्हीं के साथ में यहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी शख्सियतें यहाँ पर मौजूद थी जिस तरह से इनका पचहत्तरवा जन्मदिन बड़े ही हर्ष उल्लास के साथ में मनाया गया है पर बड़ी शहर के तमाम सामाजिक कार्यकर्ता और वो लोग जो अरुण जी मराठे इन्हें चाहते हैं वो तमाम लोग यहाँ पर इस वक्त मौजूद थे इनके पचहत्तरवे जन्मदिन के मौके पर एकता सेवा भावी संस्था की जानब से छह लोगों को सिलाई मशीन भी तकसीम किए गए हैं अरुण जी मराठे इनके पचहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर इस वक्त अशोक सोनी साहब इनकी भी मौजूदगी थी और साथ ही तहसीन अहमद खान साहब इनकी भी इस वक्त मौजूदगी थी यही नहीं इनके अलावा परवनी शहर की जानी मानी शख्सियत भारतीय जनता पार्टी के विजय राव जी वरपुड़कर साहब इनकी भी यहाँ पर मौजूदगी थी और तमाम लोगों ने अपने ख्याल का जिस तरह से इजहार किया है इन तमाम लोगों ने अरुण जी मराठे इनके बारे में जिस तरह से अपनी प्रतिक्रिया दी है ये तमाम लोग वो शख्सियतें हैं जो अरुण जी मराठे इनसे कहीं ना कहीं मिले हुए कहीं ना कहीं इनसे इनके ताल्लुक आए हुए हैं और अरुण जी मराठे इनके पचहत्तरवे जन्मदिन के मौके पर जिस तरह से यहाँ पर एक दूसरे ने तमाम लोगों ने जिस तरह से अरुण जी मराठे इनकी तारीफ की है और इनके तारु के फूल बांधे हैं अरु, अरुण जी मराठे ये किसी तारीफ के मोहताज नहीं है पचहत्तर काम करते हुए नजर आते हैं उनके अंदर जो ऊर्जा है वो ऊर्जा आज भी एज इट इज जैसे कि वैसे है इस तरह का माहौल उन्हें मिला हुआ है और अरुण जी मराठे इनके पचह पचहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर अक्षदा मंगल कार्यालय पूरी तरह से खचाखच उन लोगों से भरा हुआ था जो लोग अरुण जी मराठे इन्हें पसंद करते हैं ऐसे तमाम लोग जो यहाँ पर आए हुए थे उन लोगों ने अपने ख्याल का इजहार भी किया है जिसमें खासदार फौजिया तहसीन खान इन्हें अरुण जी मराठे और एकता सेवा भावी संस्था की जानिब से सम्मानित भी किया गया है उन्हीं के साथ में उनके शोहर तहसीन अहमद खान इन्हें भी सम्मानित किया गया है इनका भी सत्कार किया गया है अरुण जी मराठे इनके पचहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर जिस तरह से हर फील्ड के लोग और हर समाज के लोग यहाँ पर मौजूद हैं। हर समाज के लोग मराठे इनसे कही न कहीं ना कहीं तल्लु रखते हैं और कहीं ना कहीं अरुण जी मराठे लोगों के लिए चाहत है वो तमाम ही लोग यहाँ पर अक्षदा मंगल कार्यालय में 31 अगस्त 2024 को 75वें जन्मदिन के मौके पर यहाँ पर ये तमाम लोग हाजिर थे जिस तरह से यहाँ पर अरुण जी मराठे इनका पचहत्तरवा जन्मदिन मनाया गया है इनके खानदान के इनके रिश्तेदार तमाम ही रिश्तेदार यहाँ पर आए हुए थे और जो लोग यहाँ पर आए हुए थे वो तमाम लोग अरुण जी मराठे ऊपर इनके, इनके बचपन से लेकर तो पचहत्तर साल की उम्र तक इनका जिस तरह से एक वीडियो बनाया गया था और इनका वीडियो बनाने के बाद में किस तरह से यहाँ पर अरुण जी मराठे ये काम करते हुए नजर आते हैं और इंजीनियर अरुण जी मराठे ये खानदेश से ताल्लुक रखते हैं लेकिन परभणी शहर में जब ये हुए स्थायिकभणनी शहर में स्थायिक होने के बाद में इन्होंने परभनी शहर को अपनाया और परभनी शहर के लोगों को अपनाया और परभणी शहर में जिस तरह से उन्होंने काम किया है सिर्फ परभणी शहर ही नहीं बल्कि पूरे महाराष्ट्र भर में अरुण जी मराठे इन्होंने अपना काम किया है और इनका जिस तरह से यहाँ लोगों के दिलों में अपनी चाहत बढ़ाकर रखी है उसी के चलते यहाँ पर उनका पचहत्तरवा जन्मदिन बड़े ही हर्षोल्लास के साथ में मनाया गया है परमणी शहर की जानी मानी शख्सियतें यहाँ पर जिस तरह से मौजूद थे उनके जन्मदिन के मौके पर एक वीडियो क्लिप जो चलाई गई है उस वीडियो क्लिप को देखने के लिए तमाम लोग यहाँ पर मौजूद थे और वो लोग जो अरुण जी मराठे इनसे चाहत रखते हैं इनसे इत्तेफाक रखते हैं वो तमाम लोग यहाँ पर हाजिर थे जिस तरह से यहाँ पर ग्यारह ऐसे लोगों को सम्मानित किया गया है जो अलग अलग फील्ड में एक्सपर्ट है जिसमें डॉक्टर्स इंजीनियर्स टीचर्स सामाजिक कार्यकर्ता उसी के साथ में एडवोकेट कृषि से ताल्लुक रखने वाले तमाम लोग ऐसे तमाम लोगों को सम्मानित भी किया गया है कुछ पत्रकारों को भी सम्मानित किया गया है और छह सिलाई मशीन भी अरुण जी मराठे इनके पचहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर जिस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं उन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं जो लोग सिलाई का, का काम जानते हैं जो लोग सिलाई की ट्रेनिंग जिन लोगों ने एकता सेवा भाई संस्था के संस्थापक अध्यक्ष अजमत खान इनके घर पर पिछले कई दिनों से जो जो लोग यहाँ पर सिलाई की ट्रेनिंग ले रहे थे सिलाई मशीन की ट्रेनिंग ले रहे थे उन तमाम लोगों को यहाँ पर पांच सिलाई मशीन तकसीम किए गए और छठी सिलाई मशीन उस लड़की को दी गई है जिनो जिस लड़की ने अरुण जी मराठे इनकी रंगोड़ी निकाली थी उस लड़की को भी छठी सिलाई मशीन यहाँ पर दी गई है अरुण जी मराठे इनके जन्मदिन के मौके पर और यहाँ पर कुछ स्कूल के बच्चे भी थे जिन बच्चों को यहाँ पर स्कूल बैग भी अरुण जी मराठे इनके पचहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर दिए गए हैं यही नहीं इनके अलावा उन तमाम लोगों को भी नवाजा गया है जो लोग अलग अलग फील्ड से ताल्लुक रखते हैं उन तमाम लोगों को भी सत्कार किया गया है उन्हें भी सम्मानित किया गया है विजय राव जी वरफुलकर साहब इन्हें भी सम्मानित किया गया है और इन तमाम लोगों ने अपने ख्याल का किस तरह से इजहार किया है ये भी हम आपको सुना रहे हैं जो लोग यहाँ पर आए उन तमाम लोगों ने किस तरह से अपनी प्रतिक्रिया दी है ये भी जानते हैं। विशेष आनंद को तो, कि हमेशा में अपन काय कमाई के लिए, यानी जहाँ अपन ऐसी जीवन संग्रही क्लिप बहत हो तो, तेरे ते क्लिप बहता मत अपने कर्तृत्व चंदा करतू तो, यानी कार्य। जरी जन्मभूमी त्यांची खानेशा परंतु कर्मभूमी पर्वनी आणि परवणीमध्ये आल्यानंतर तुम्हाला चाळीस पंचेचाळीस पन्नास वर्षापूर्वीपासून मी त्यांना ओळखतो अत्यंत प्रामाणिकपणे सांगतो की पन्नास वर्षापूर्वी जे बाबांना पाहिलं ते बाबा आणि आता चित्र किती आणि स्टेजवर बाबा ना पाहत असताना बसलेले सर्व सन्मान्य बंधू व भगिनींनो मी माझ्यातर्फे माझ्या परिवारातर्फे माझ्या पक्षातर्फे मी अरुण मराठे साहेबांच्या साठी खूप खूप शुभेच्छा देते त्यांना उदंड आयुष्य लाभू आपल्याला यासारख्या माणसाची खास करून परभणीमध्ये खूप गरज आहे कारण मी अनेक वर्षापासून बघते मराठे साहेब सामाजिक कामामध्ये समोर न येतात म्हणजे काय क्रेडिट न घेता ते संपूर्णपणे सामाजिक कामामध्ये राहतात आणि कुठलाही त्यांना याच्यासाठी मला काय पाहिजे आहे मला एक लोकांनी माझे प्रशंसा करावी या पद्धतीची काय भावना त्यांची नसते आणि अशा लोकांच्या साठी आपण सर्वांनी हे मनात ठेवलं पाहिजे की यासारखे माणूस जे असतात ते समाजासाठी खूप उपयोगी असतात त्यांना आपण खूप त्यांची रिस्पेक्ट केली पाहिजे आणि आज मला आनंद आहे की त्यांच्यासाठी आज याच पद्धतीचा आपण कार्यक्रम ठेवला त्यांचा सन्मान सत्कार करण्यासाठी आपण सगळे इथे उपस्थित आहात मला इथे बसता येत नसेल कारण मी आज पुण्याला मला जायचं आहे तिकडे महत्त्वाचा कार्यक्रम आहे म्हणून मला बसता येत नाही आहे पण माझे संपूर्ण भावना या कार्यक्रमामध्ये आहे विथ फुल सेंटिमेंट मी अरुण मराठे साहेबांना शुभेच्छा देते त्यांना खूप खूप सगळ्यांचा स्नेह मिळावा अशी माझी प्रार्थना आहे हे सांगते आणि आपली रजा घेते धन्यवाद मला काय कल्पने होती की मला स्टेजवर नुसते बसू की नाही आज कार्यक्रमाला उपस्थित असलेले सर्व रस रणस आणि आपलं सगळ्या सगळ्यांच ज्यांचा जीव मराठी साहेबांना त्याचं आपण स्वरूप आता पहिल्या सुरू तिघा चोबांना बोलून गेले त्याच्यामुळे मला जास्त बोलण्याचं काही कारण झाले नाही माझे एक वैयक्तिक मत आहे मराठे साहेबाच नाव आहे आडनाव अरुण मराठे उर्फ बाबासाहेब मराठे व बाबा मराठ्यांवरती प्रेम करणारे आप्त स्वकीय मित्र उपाधनिकर मित्र हो आज आपण बाबांच्या अमृत महोत्सवी पंच्याहत्तरव्या वर्षाच्या कार्यक्रमाकरता करता आपण इथे उपस्थित झालेलो बाबा माझे तसे वही तुषारला माझी कन्या दिलेली आहे आम्ही दोघं खानदेशी बाबा अंबळे तालुक्याचे मी भडगाव तालुक्यात विवाहापूर्वी आम्ही तसे

त्यांच्या मुखातून त्यांच्या आजूबाजूच्या फ्रेंड सर्कलमधून त्यांनी केलेलं कष्ट त्यांच्यामध्ये असलेली जिद्द त्यांच्यामध्ये असलेली वयाची टेक्नॉलॉजी मग साखर कारखान्याची टेक्नॉलॉजी असेल इतर क्षेत्रामध्ये आजही त्यांचा असलेला अभ्यासू व्यक्तिमत्व की व्यापार कसा केला पाहिजे व्यापाराबरोबर समाजकारणही कसं केलं पाहिजे आणि कुठल्याही प्रकारचं स्वार्थ न ठेवता समाजासाठी सातत्यानं झडणारा हा युवक म्हणलं तर वाव ठरणार नाही म्हणून आज आमचं भरगतचा कार्यक्रम असताना सुद्धा आमचे विरोधी पक्ष नेते आणि मराठवाड्याचे नेते आमचे अंबादास दानवे साहेब आले असताना मला मोह आवरला नाही मी बाबाला एकदा येऊन भेटून जाणार म्हणून आज सगळ्या कार्यक्रम सोडून आम्ही आज जवळ आलेलो आहोत शेवटी बाबा बघितल्यानंतर एक स्फूर्ती जागृत होती न्यूज खबर की आम्हाला परभणी कार्यकारी संपादक बाबरुद्दीन बाय दे माझा महाराष्ट्र न्यूज चॅनल के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान टू टुडे के कार्यकारी संपादक सलीम खान परभनी टुडे के कार्यकारी संपादक सैयद अयान परभनी आज तक के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ सोहेल तांबोली ट्वेंटी फोर बाई से महाराष्ट्र के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ फेरोज खान पठान परभनी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मोबिन सैयद इस्माइल परभिनी आज तक के परभनी शहर प्रतिनिधि शेख सद्दाम शेख निजाम ट्वेंटी फोर बाय सेवन माजा महाराष्ट्र चैनल के परभनी जिला प्रतिनिधि शमीम खान पठान महबूद खान पठान और मुन्ना खान पठान इन तमाम लोगों ने मिलकर महूर सैयद अखिल आप देखते रहिए मेरे साथ परभणी आज तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, करें शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें आप हमें और पर भी फॉलो कर सकते हैं मुझे दीजिए इजाजत जय हिंद असला सैयद अखिल आप देख रहे हैं मेरे साथ परमणी आज तक ये परमणी शहर का इफ्तिखार पार्क और इफ्तिखार कॉलोनी का एक रास्ता है जो धार रोड से होता हुआ यह सीमेंट का रास्ता आप मेरे पीछे देख रहे हैं जो इफ्तार कॉलोनी को जा रहा है इसका लाइन कंस्ट्रक्शन की जानब से ये सर्विस दी जा रही है और एन ए कलेक्टर लेआउट जो यहाँ पर प्लॉटिंग निकाली गई है स्काई लाइन कंस्ट्रक्शन की जानब से ये सुविधा परभनी शहर के धार रोड से होते हुए इफ्तार कॉलोनी में और इफ्तार पार्क में डायरेक्ट ये सीमिट रास्ता दिया गया है और ये रास्ता पूरी तरह से उस कॉलोनी को जोड़ने के लिए दिया गया है हम आपको पूरा रास्ते का लोकेशन देते हैं किस तरह से धार रोड से होता हुआ ये इफार कॉलोनी और इफ्खार पार्क को यह रोड रास्ता सिमिट रास्ता अटैच हो रहा है यह सर्विस सिर्फ इफ्तार कॉलोनी के वासियों के लिए ही स्पेशली दी गई है परवनी शहर के धार रोड से होता हुआ जो सिमिट रोड है ये सिमिट रोड इसका लाइन कंस्ट्रक्शन के सर्वे सरवा मिराज सिद्दीकी इनकी जानब से बनाया गया है इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी के लिए जो रास्ता हम आपको बता रहे हैं ये जो लोकेशन हमने आपको बताया है ये धार रोड से होता हुआ इफ्तार कॉलोनी और इफ्तार पार्क के लिए स्पेशली ये जो रास्ता बनाया गया है सीमेंट रास्ता ये यहाँ से टर्न होता हुआ ये इफ्खार कॉलोनी और इफ्तार पार्क में इस तरह से जा रहा है ये नज़ारा हम आपको सिर्फ और सिर्फ पर बनी आज तक पर बता रहे हैं ये नज़ार आप देख लीजिए कि किस तरह से यहाँ से शुरू हो रही है इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी की ये प्लाटिंग रास्ता तो आपने देख लिया है कि किस तरह से यहाँ पर इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी में आने के लिए जो लोकेशन हमने आपको बताया है धार रोड से होता हुआ जिसमि रोड स्पेशली बता बनाया गया है इसका लाइन कंस्ट्रक्शन की जानब से ये इफ्तार कॉलोनी और इफ्तार पार्क की एन ए ले आउट की पूरी प्लाटिंग है और एन ए ले आउट की पूरी प्लाटिंग आप ये देख लीजिए कि यहाँ पर लाइट की सुविधा किस तरह से अवेलेबल करा कर दी गई है और लाइट की सुविधा के अलावा यहाँ पर हर प्लॉट के सामने दो झाड़ लगाए गए हैं ये झाड़ भी देख लीजिए पंद्रह से बीस फीट ऊंचे ये झाड़ है और हर प्लॉट के सामने झाड़ है हर प्लॉट के सामने नल का कनेक्शन है हर प्लॉट के सामने नाली बनी हुई है सीमेंट और कंक्रीट में जो नाली बनी हुई है ये नाली भी स्पेशली इस प्लॉटिंग के लिए ही बनी हुई है अब ये देख लीजिए कि किस तरह से यहाँ पर रास्ते का काम किया गया है और इस रास्ते के काम को अच्छी तरह से डेवलप किया गया अच्छी तरह से इस रास्ते को सीमेंट रोड को बनाया गया है इफ्तार पार्क में जो सर्विस दी जा रही है गट्टू के रास्ते का काम शुरू है गट्टू बिठाना चालू है जिस तरह से यहाँ पर सीमेंट रोड बनाया जा रहा है सीमेंट रोड के अलावा यहाँ पर दोनों साइड से जो गट्टू बिठाए जा रहे हैं ये गट्टू का पूरी तरह से काम शुरू है और यहाँ इस तरह से इंजॉय करते हुए लोग जाते हुए भी नजर आ रहे हैं आपको इस सीमेंट रोड से यहाँ पर 115 प्लॉट में से इकहत्तर ऐसे प्लॉट है जिनकी कीमत तेरह लाख पचास हजार रुपये एक प्लॉट की कीमत बताई जा रही है बाईस बाई चालीस के प्लाट से बाईस बाई चालीस के बाद में यहाँ पर हर प्लॉट के सामने दो झाड़ हर प्लॉट के सामने नल का कनेक्शन और हर प्लॉट के सामने से सीमेंट और कॉन्क्रीट की एक नाली मजबूत नाली दी गई है ये गट्टू का काम आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर गट्टू का काम दोनों साइड से शुरू किया गया है इस तरह से हर प्लॉट के सामने रास्ते के बाजू के साइड से पूरी तरह से गट्टू भी बिठाए जा रहे हैं इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी में जो सर्विस दी जा रही है स्पेशली इस प्लॉटिंग के लिए स्पेशल डीपी लाई गई है सेंक्शन कराकर यह डीपी और इसके अलावा यहाँ पर यह बस्ती के साइड में बस्ती यहाँ पर अवेलेबल है पहले से ही बस्ती यहाँ पर मौजूद है और इस बस्ती के खत्म होते ही यहाँ पर इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी यहाँ पर महराज सिद्दीसी साहब इनकी जानब से सर्विस दी जा रही है कि इनके प्लॉटिंग में एक स्वतंत्र डीपी भी अवेलेबल है लाइट के कनेक्शन अवेलेबल है झाड़ हर प्लॉट के सामने अवेलेबल है उसी के साथ में सीमेंट और कंक्रीट की नालियां अवेलेबल है हर झाड़ को महफूज रखा गया है और हर झाड़ को पानी भी दिया जा रहा है हर प्लॉट पर यहाँ पर नल का कनेक्शन भी अवेलेबल है इस तरह की सर्विस यहाँ पर दी जा रही है मिर्जा मेस परभि अगर आप परभणी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुफ्त लेना है तो संपर्क जरूर करें मिर्जा में फरभनी घर पहुंच सेवा खाने के टिफिन के लिए जरूर संपर्क करें। मोबाइल क्रमांक एट एट थ्री जीरो टू सिक्स सिक्स नाइन फोर सेवन समीर टेंट हाउस कुदरती कॉर्नर कादराबाद प्लॉट पर बनी हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान किराए पर मिलेगा शादी एंगेजमेंट चिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्क करें सैयद मुज्जमिल मोबाइल क्रमांक नौ सात छह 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 आठ तीन एक दो छह महबूब पार्क फंक्शन हॉल मनसब नगर जाम पार्वा गेट दरगाह रोड पर या शादी होया हो होया जुमागी मीटिंग होया फिर कुछ और परभनी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम महबूब पार्क फंक्शन हॉल मनसब नगर जाम पार्वा गेट दरगाह रोड परभनी बुकिंग शुरू है मोबाइल नंबर नाइन नाइन सिक्स जीरो फाइव सिक्स नाइन थ्री एट थ्री एट फोर टू वन नाइन जीरो थ्री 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 इसके साथ ही नाइन एट डबल टू एट टू नाइन थ्री फाइव महबूब अंसारी याद रहे आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाएं आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें क्वालिटी की तलाश यहाँ खत्म किंग ऑफ़ बेल्ट्स शनिवार बाज़ार के पास नानल पेट कॉर्नर पर भड़ी लेडीज पर्स स्कूल बैग ओरिजिनल लेदर बेल्ट कमर बेल्ट वॉलेट बॉडी स्प्रे परफ्यूम और भी बहुत कुछ एक बार जरूर आए किंग ऑफ बेल्ट शनिवार बाज़ार नानलपेट कॉर्नर परभिए